Good morning, dear students. How are you all? I hope you all are doing well, and I hope you all have done your semester one exams very well. And let's hope for the good scores. Okay, I know many of you have done very well and you will score good marks. So waiting, I know you all are waiting for your results. So all the best for your results. And now we'll move on to our next topic. In previous class, we have already completed our lesson 5, more about keyboard and mouse, specialties, up to specialties we have read, and now we are moving on to the next topic, that is spacebar key. And now, from here onwards, I am going to read some keys that are called as special keys. Okay, so let's see what are they. Okay, so the first Yes, so lesson 5, what is it? More about the keyboard and mouse. Okay, and the first topic that we are going to study is space bar key. Okay, and what is a space bar key called? You know, what is it called as a special key? Right? Space bar key is also called as a special key. And now I'm going to read, all of you take out page number 28 here, space bar key on page number 28. Okay, so look into your book everyone. Space bar is the longest key on the keyboard. This key is used to give space between the words and numbers. Pressing it once gives single space. Okay, so space bar is the longest key on the keyboard. Space bar key. This one, है ना? आपके keyboard में सबसे longest key जो होता है, space bar key होता है, और वो कुछ इस तरह से दिखता है, right? Simply rectangular shape. Okay. And then this key is used to give space between the words and numbers. Abhi aap kuch bhi type karte ho. Suppose if you are typing your name, Sonia. Ab uska surname hai suppose Sharma. Ab wo iske saath aise join karke likhegi kya? No, we have to give space between the name and the surname. So for that, what we do is after typing Sonia, we'll press space bar key and we'll give space here, and then we'll type Sharma using alphabet keys. Is that clear everyone? क्या करते हो आप? Sonia type करने के बाद space देने के लिए आप space bar key पे click करते हो, space देते हो, उसके बाद आप क्या करते हो? Alphabet key use करके again आप Sharma type करते हो. Okay? Space देने के लिए, ये जो आपका blank space है, इसके लिए हम किस key को press करते हैं? This one, space bar. Is that clear everyone? Okay. और एक बार press करने से इतना space आया, दो बार press करने से और एक और बार. तो ऐसे एक बार, दो बार, तीन बार, आप जितने बार press करोगे वो उतना cursor को आगे move करता जाएगा. Okay? Is that clear everyone? So this is it. What is the space bar key? The space bar key is the longest key on the keyboard, and it is used to give space between words and numbers. Number key भी ऐसे ही है. Suppose आपने 10 लिखा, उसके बाद आपको space देना है 11 के लिए. या फिर साथ में लिखोगे, साथ में लिखोगे तो क्या होगा? 1011 हो जाएगा. So for that, we'll give space and then we'll write 11. Is that clear? Okay.
Now, moving on to the next topic. Next one is entropy. What is it? Entropy. And entropy आपका कैसे दिखता है? This is it. Okay, this is your entropy. What is it? Entropy. And now we'll read about entropy. Okay, everyone look into your book. This key is also called the return key. This key is also called the return key. We use it to move the cursor to the beginning. We use it to move the cursor to the beginning of the next line. There are two enter keys on a keyboard. Okay, ab dhyan se sunna. Why we call this a return key? Because it returns the cursor to the beginning of the next line. है ना? ऐसा भी नहीं कि आप enter कर रहे हो तो वो कहीं middle में जा करके cursor move कर रहा हो और आप वहीं से type करने लग जाओ. नहीं, है ना? It returns the cursor to the beginning, है ना? And also it moves the cursor to the beginning of the next line, है ना? क्या करते हो आप? आपने यहाँ पे एक लंबा सा लाइन कुछ भी सेंटेंस टाइप किया, सपोज माय नेम इज दिस टाइप कर दिया. उसके बाद आपको क्या करना है? नेक्स्ट लाइन में आपको लिखना है माय स्कूल्स नेम इज दिस या माय फादर्स नेम इज दिस. तो उसके लिए आप क्या करोगे? आगे स्पेस देके आगे जॉइन करके लिखोगे? नो, यू राइट इट इन द नेक्स्ट लाइन एंड फॉर दैट यू क्लिक ऑन एंटर की एंड योर कर्सर ऑटोमेटिकली मूव्स टू द बिगिनिंग ऑफ द नेक्स्ट लाइन. क्या होता है? आपने सपोज टाइप किया माय is Rahul and then full stop. इसके बाद अब आपको लिखना है माई फादर्स नेम इज दिस. लेकिन आप आगे तो लिखोगे नहीं, नेक्स्ट लाइन में लिखोगे. एंड फॉर दैट आप क्या करोगे? एंटर की पे प्रेस करोगे और आपका कर्सर नेक्स्ट लाइन के बिगनिंग में आ जाएगा. यहाँ पे ऐसे दिखता है आपको एक लाइन जो ब्लिंक करता रहता है. वो क्यों आता है? वो आपको टाइप करने का इंडिकेशन दे रहा होता है. उसके बाद आप यहाँ पे फिर टाइप कर सकते हो माय फादर्स नेम इज दिस, देन इसके बाद फिर एंटर की प्रेस करके नीचे आओगे माय मदर्स नेम इज दिस, ऐसा. ओके, इज दैट क्लियर एवरीवन? ओके, वी यूज इट टू मूव द सॉरी देयर आर टू एंटर कीज ऑन अ कीबोर्ड. अब देखो आपके कीबोर्ड में दो जगह एंटर कीज अवेलेबल है ना. एक तो आपके स्पेस बार की के पास में रहता है जो ऐसे शेप में है, ठीक है, और एक आपके यहाँ जो न्यूमेरिक नंबर्स होते हैं साइड में उसमें एक ऐसा लंबा सा दिया रहता है. आप सबको अगर कीबोर्ड से पहचान हो तो आप लोगों को पता होगा कि ऐसा भी होता है. मैंने आपको प्रीवियस क्लास में पढ़ाया था न्यूमेरिक की, है ना, कहाँ कहाँ होते हैं. एक ऊपर होते हैं कीबोर्ड के टॉप में और एक राइट साइड में होता है न्यूमेरिक की, राइट. और उसी न्यूमेरिक की के साथ में एक ऐसे स्टैंडिंग की रहता है, उसको हम एंटर की कहते हैं, ठीक है. सो देयर आर टू एंटर कीज, ठीक है, ऑन अ कीबोर्ड. नाउ मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट टॉपिक. नेक्स्ट टॉपिक इज कैप्स लॉक की. ओके, व्हाट इज इट? Caps lock key. Now we'll read about caps lock key. This key is present on the left hand side of the keyboard. We use this key to type capital letters only. The caps lock key is like a switch. If we press it once, the indicator light on top glows and we know it is turned on. Now if we press an alphabet key, the letter will show up as a capital letter on the screen. We press it again to turn it off, then we can type small letters on the screen again. Okay, so how your caps lock key looks like? It looks like this, है ना? Caps, है ना? Caps lock लिखा रहता है, right? अब ये कहाँ होता है? ये suppose आपका keyboard है, right? और आपको यहाँ पे small एक button रहता है, उस पर लिखा रहता है caps lock.
ओके अब इसका यूज क्या है टू टाइप कैपिटल लेटर्स वी यूज कैप्स लॉक की कैपिटल लेटर्स को टाइप करने के लिए आप कैप्स लॉक की यूज करते हैं ठीक है अब ध्यान से सुनना अब आप अगर किसी कॉपी में लिख रहे हो या पेपर में लिख रहे हो या सपोज मैम अभी बोर्ड पर लिख रही है ठीक है मैंने यहाँ पे अपना नाम लिख दिया संध्या पूरे वर्ड्स एक जैसे लेकिन मेरा मन है कि मैं एस कैपिटल लिखूं लिख दिया मुझे किसकी परमिशन की जरूरत है मैंने कौन सा बटन क्लिक किया नहीं किया लेकिन कंप्यूटर में ऐसा नहीं है कंप्यूटर में आपको हर चीज के लिए एक एक बटन्स एक एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस दिए हुए हैं जिनके यूज से ही आप कोई भी स्टेप्स परफॉर्म कर सकते हो ठीक है सो फॉर दैट है ना फॉर कैपिटल लेटर्स यू हैव टू प्रेस ऑन कैप्स लॉक की ठीक है अब सपोज मैं अपना नाम कीबोर्ड में टाइप कर रही हूँ तो मैंने पहले टाइप किया तो मेरा स्मॉल आया ठीक है मैंने सनीला टाइप किया एस ए एन आई एल ए मेरा पूरा स्मॉल आया तो मुझे रियलाइज हुआ कि अरे मुझे तो एस कैपिटल में लिखना था अब मैं क्या करूँ सो आई रेज इट एंड आई देन क्लिक ऑन कैप्स लॉक की तो जैसे मैं कैप्स लॉक की पे प्रेस करती हूँ आप लोग देखना आपके कीबोर्ड में यहाँ ऊपर ऐसे दो तीन बल्ब दिए रहते हैं एकदम स्मॉल स्मॉल ठीक है सो जैसे आप कैप्स लॉक बटन पे क्लिक करते हो तो इसमें से एक बटन होता है जो कैप्स लॉक की को इंडिकेट कर रहा होता है वो लाइट जल जाती है उससे आपको क्या पता चलता है कि आपका कैप्स लॉक की ऑन है ओके सो व्हेनेवर यू क्लिक ऑन कैप्स लॉक की ऑटोमेटिकली द लाइट ब्लिंक्स हियर एंड इट शोज दैट द कैप्स लॉक की इज ऑन एंड इट ऑल्सो इंडिकेट्स दैट इफ यू आर डन विथ योर कैपिटल लेटर्स यू कैन क्लिक ऑन दिस अगेन टू टर्न ऑन दैट क्या होता है आप अभी मेरे को सिर्फ एक पहला वर्ड कैपिटल चाहिए था दैट इज एस मैंने कैप्स लॉक प्रेस करने के बाद जब एस पे क्लिक किया तो मेरा कैपिटल एस आ गया ठीक है अब मुझे आगे के सारे लेटर्स स्मॉल चाहिए बट मैंने तो कैप्स लॉक की प्रेस ही नहीं किया मुझे कैसे पता कैसे क्योंकि मेरे लाइट अभी भी ऑन है राइट एंड अगर आपका लाइट ऑन है इट मीन्स आपका कैप्स लॉक की भी ऑन है और जब तक ये ऑन रहेगा आप जितने लेटर्स टाइप करोगे सारे कैसे आएंगे कैपिटल आएंगे सो मैं फिर से क्या करूँगी कैप्स लॉक की पे प्रेस करूँगी और यहाँ देखूंगी मेरी लाइट ऑफ हो चुकी होगी है ना तो उससे मुझे क्या पता चलेगा कि कैप्स लॉक की भी ऑफ हो गया और अब मैं जो भी टाइप करूंगी वो कैसा होगा स्मॉल लेटर राइट सो नाउ सनीला नाउ इट इज करेक्ट Right? So this is the way how you use caps lock. Now, I hope it's clear. We can move on to the next topic, right? Next topic is backspace key. What is it? Backspace key. ठीक है Backspace key ऐसा होता है एक तो लंबा होता है जिसमें ऐसा एरो उल्टा बना होता है और इस पर लिखा रहता है Backspace या फिर एक ऐसा होता है अब वो कीबोर्ड टू कीबोर्ड वैरी करता है कि आपके कीबोर्ड में कैसा बटन है या फिर स्मॉल बटन होता है जिसमें ऐसा एरो तो हो सकता है कि सबके घर में अलग अलग लैपटॉप और कंप्यूटर्स हो तो सबके कीबोर्ड एक जैसे नहीं होते किसी के इसमें ऐसा दिखेगा किसी के इसमें ऐसा दिखेगा लेकिन एक में एक ही रहेगा ठीक है सो द बैकस्पेस की वर्क्स लाइक एन इरेजर ठीक है ये बहुत इजी है ध्यान से सुनना बेटा बैकस्पेस की सिंपली एक इरेजर की तरह होता है ठीक है अब मैम ने जैसे यहाँ पे लिखा तो मैम ने किससे रिमूव किया मैम ने अगर कुछ भी गलत टाइप कर दिया सॉरी कुछ भी गलत लिख दिया होगा तो मैम क्या करेगी डस्टर यूज करेगी और इसे रब कर देगी ठीक है ये मैम कर रही है आप अपने बुक में या पेपर में कहीं लिखते हो तो आपका अगर कुछ मिस्टेक हो जाए तो आप क्या यूज करते हो यू यूज इरेजर्स ओके एंड यू इरेज इट है ना क्योंकि बट व्हेनेवर आई टाइप इन अ कंप्यूटर यूजिंग अ कीबोर्ड हाउ कैन आई इरेज माय मिस्टेक्स I can use backspace key, है ना अगर मैं कीबोर्ड यूज करके कंप्यूटर में कुछ टाइप कर रही हूँ
मुझसे कुछ गलत टाइप हो गया है तो उसको इरेज कैसे करूँगी? इरेजर से? नो, आई कैन यूज बैक स्पेस की. आई कैन क्लिक बैक स्पेस की एंड आई कैन इरेज वॉट एवर आई वॉन्ट. ओके, देन वेन वी टाइप वी सी अ ब्लिंकिंग लाइन ऑन द स्क्रीन. आप जब भी कुछ टाइप कर रहे हो तो आपको एक ब्लिंकिंग लाइन शो होता है. अभी मैंने बताया ऐसा स्ट्रेट लाइन होता है छोटा सा और वो ब्लिंक करता रहता है जब भी आप कुछ टाइप कर रहे हो तो, है ना. इट इज कॉल्ड अ कर्सर. उसको हम क्या कहते हैं? कर्सर. ठीक है, द बैक स्पेस की इरेजेस द लेटर और डिजिट टू द लेफ्ट ऑफ द कर्सर पोजीशन. अब ध्यान से सुना, जब आप टाइप कर रहे हो तो आपका यही कर्सर आगे मूव कर रहा होता है, राइट. और कर्सर का राइट साइड है ये, तो राइट साइड हम लोग टाइप करते जाते हैं. लेकिन जब आप बैक स्पेस की यूज कर रहे होते हो तो कर्सर आपका बैक साइड मूव कर रहा होता है, प्लस वो कर्सर के लेफ्ट साइड रेज करता है, ना कि राइट साइड. ठीक है, इज दैट क्लियर एवरीवन? क्या होता है कर्सर आप टाइप करने के लिए यूज करते हो, आपको पोजीशन बताता है, इंडिकेशंस देता है वो कि कहाँ टाइप कर रहे हो, क्या टाइप कर रहे हो, प्लस जब आप टाइप कर रहे होते हो तो वो फॉरवर्ड मूव करता है, दैट इज ऑन राइट साइड, और वो अल्फाबेट सारे टाइप करता जाता है उसके राइट साइड. वैसे ही सेम जब आप कुछ इरेज कर रहे होते हो तो कर्सर के लेफ्ट साइड कर्सर मूव करता है और बैक स्पेस प्रेस करने से वो लेफ्ट साइड डिलीट कर रहा होता है या इरेज कर रहा होता है, ना कि राइट साइड. इज दैट क्लियर एवरीवन? ओके, नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज डिलीट की. व्हाट इज इट? डिलीट की. ठीक है, सो इन दिस वी यूज द डिलीट की टू इरेज अ कैरेक्टर. वी प्लेस द कर्सर टू द लेफ्ट ऑफ द कैरेक्टर टू बी डिलीटेड एंड प्रेस द डिलीट की. अब इसका भी सेम ही फंक्शन है. डिलीट की और बैकस्पेस की दोनों कर क्या रहे हैं? दोनों करते वही चीज है, इरेज कर रहे होते हैं. कोई भी चीज हमने मिस्टेक कर दिया या हमें इरेज ही कर देना है ना, कुछ भी रिमूव करना, उसके लिए हम लोग यूज बैक स्पेस की या डिलीट की कोई करते हैं. लेकिन डिफरेंस इज देयर, जैसे अभी मैम ने आपको बताया था बैक स्पेस की यूज करने से क्या होता है, हमेशा कर्सर के लेफ्ट साइड से कुछ इरेज हो रहा होता है. लेकिन डिलीट की में ऐसा नहीं है. जब आप डिलीट की प्रेस करते हो तो आपके कर्सर के राइट साइड में जो कुछ है वो डिलीट होता जाता है. ठीक है, देयर इज ओनली वन डिफरेंस बिटवीन देम. बैक स्पेस की लेफ्ट साइड इरेज करता है, डिलीट की राइट साइड डिलीट करता है. ओके, इज दैट क्लियर एवरीवन? ओके, सो दिस इज इट फॉर टुडे. नाउ इन नेक्स्ट क्लास विल मूव फॉरवर्ड एंड विल रीड नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज पेज अप एंड डाउन की, शिफ्ट की, कर्सर कीज. ओके, सो रीड टिल दिस, रीड एज फार एज मैम टॉट यू. ओके, ऐसे अच्छे से पढ़ना, आप लोग रीड करना, डिफिकल्ट वर्ड्स देखना, ढूंढना, उसके मीनिंग समझना, कहीं भी कोई डाउट हो मैम से पूछना. ओके, गुड डे एवरीवन.